Hi guys, how are you? How's your weekend going? Today I'm here to tease something very special for the upcoming Independence Day. We are going to learn tricolor earrings. Hope you all are excited. And for all those who are new here, I am Anita Gupta from Artistic Therapy Zone, and I'll love to teach anything and everything related to art. I do not restrict myself to any particular medium or any particular base. So I like to explore each and every form of art, and it's basically for beginners of all age group. So without wasting much time, let's get started. Let me mount, guys. Hi everyone, whosoever is entering. So these are the tricolors that we are going to use today, and this is our molded clay which we will be using. This is basically a air dry clay which is used for making our 3D art. I guess whosoever follows me regularly knows that I do make use of this a lot because it's my favorite product, guys. It helps me mold multiple things. Hi Pavitri, hi Aarti, hi life coach Aryansh. So I guess we can start now. So inside this, one more thing, this gets dried within 30 to 35 minutes. So please take care of it, that you don't mix too much of it in one go. What you have to do is mix how much we need, not more than that. Okay. So these are the packets that come inside this. Guys, am I audible? Just let me know if I am audible. Hi Nivedita, am I audible? Just let me know if I am audible. Hi. Hope my voice is clear. So this is molded clay which has these two ingredients, resin base and hardener. So we are going to mix them in equal proportion. So let's mix them. What we have to keep in mind is both of them should be equal. See this one, what is this? Hardener. It is really little sticky, guys. Can you see? ये बहुत ज़्यादा चिपकता है बिकॉज ऑफ दिस रेनी सीजन. तो वी हैव टू अप्लाई टेलकम पाउडर सो दैट इट डजंट स्टिक अवर हैंड्स. सो आई एम जस्ट टेकिंग इक्वल अमाउंट ऑफ बोथ ऑफ दिस रेसिन एंड हार्डनर. थैंक यू फॉर कन्फर्मिंग निवेदिता दैट आई एम ऑडिबल. ओके, सो इन केस इफ यू आर नॉट कॉन्फिडेंट कि इन दोनों में से इक्वल अमाउंट है कि नहीं, तो सो जस्ट मेक लाइक दिस टू बॉल्स एंड चेक द साइज ऑफ द बॉल. ओके, ये देखो, तो ये थोड़ा बड़ा लग रहा है मेरा, ये छोटा लग रहा है. सो दिस इज अ टिप दैट आई एम गिविंग यू कि हाउ टू चेक दैट बोथ ऑफ देम आर इन इक्वल क्वांटिटी और नॉट. अगर वो इक्वल क्वांटिटी में नहीं होते तो दे डू नॉट ड्राई एंड द हार्डनेस डजेंट कम जितना चाहिए उतना. इफ दे आर इन प्रॉपर प्रपोर्शन देन द हार्डनेस एंड एवरीथिंग इज परफेक्ट. ओके, सो आई एम डन. दीज बोथ आर लाइक इन इक्वल प्रपोर्शन नाउ. सो लेट अस मिक्स दैम बोथ. वॉट आर यू मेकिंग नाउ विद द क्ले? आई एम मेकिंग ट्राई कलर इयर रिंग फॉर द अपकमिंग फेस्टिवल ऑफ इंडिपेंडेंस डे. So today we will be learning how to make
air dry clay से this earring. This is the thing that I have used, molded, Fevicryl molded. And right now I have mixed very small quantity because we don't want it to get wasted. अगर वो एक बार हम लोग उसे मिक्स कर देते हैं ना तो देन इट ड्राइज आफ्टर 30 to 35 मिनट्स एंड इट्स ऑफ नो यूज़. सो वी शुड मिक्स हाउ मच वी आर गोइंग टू मेक यूज़. एंड एज इट इज़ वेरी मॉइस्चर वाला वेदर हियर, सो आई हैव टू कीप अप्लाइंग टेलकम पाउडर सो दैट इट डजेंट सिक. कैन यू सी गाइज दिस टू लाइन्स ऑफ डिफरेंट डिफरेंट कलर्स. So we don't want this different colors. We have to keep mixing till both of them are merged and there are no two colors inside the clay. And this both resin and hardener will form a chemical reaction and they will release a little heat which you can feel in your hand. Abhi dekho mere ko feel ho raha hai that it has started releasing heat. That means now it has started mixing properly and it's ready to use. See, now can you see how it is? Yeah, it is mixed properly, thoroughly. And now let us begin. These are the colors that we are going to use. Okay, I am placing this so that my table doesn't get what you have to do is first take two balls and these balls we will be using as top layer of our earring. So this size will be how much we want the length of our top portion. देखो ये earring के यहाँ पे जो top portion है उसका size लेना है हमें and both of them should be equal. So like this, I am taking of what size exactly? एग्जैक्ट साइज चाहिए तो मेजर करके बता सकती हूँ, बट अंदाजे से ले लो कुछ भी, विच एवर साइज. आपको बड़ा सर्कल लेना है तो बड़ा भी ले सकते हो, छोटा लेना है तो छोटा भी ले सकते हो. ओनली थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड इज बोथ ऑफ देम शुड बी ऑफ इक्वल साइज. ओके, दिस वन is little bit thin, so I will add a little more clay to it. क्योंकि हमें दोनों same size के और same thickness के चाहिए. Okay, and we will keep adding talcum powder to it because बहुत जल्दी चिपकते हैं. Guys, the touch of this clay is really very soothing. I just love when I play with this clay to create awesome things. This is kind of my favorite because you can mold it to any of the thing that you wish. So these both are like ready, my top portion. Okay, and just see to it that both of them are of same size. If you are not confident what you can do is take like this some cap, okay, and with that you can just ऐसे आपको जो साइज चाहिए वो आप उससे कट कर लो तो वो परफेक्ट सर्कल आ जाएगा. Oops, this one has middle something, so that has this. ये मेरा छोटा पड़ रहा है, आई डोंट वॉन्ट दैट मच थिन. आई एम सर्चिंग सम अदर कैप इफ आई हैव नियर बाय बट आई कांट सी एनी कैप, सो मैं फिर अंदाजे से ही ले लेती हूँ. आप यू गाइस कैन जस्ट यूज़
मेक यूज ऑफ सम कैप, जिस साइज का आपको चाहिए उस साइज का आप कोई भी कैप ले लो और उससे कट कर लो. ओके Keep smoothening it till you are happy with the texture. उसके ऊपर ऐसे कुछ हमें दिखाना नहीं है texture, so just soften it. कि उसके ऊपर कोई fingerprints ना हो, कोई extra वो ना हो. Okay, one thing more you can do is, अच्छा ये चिपक गया. अच्छा guys, keep one thing in mind. कि बिफोर मेकिंग दिस जस्ट अप्लाई अ लिटिल टेलकम पाउडर सो दैट इट कैन मूव लाइक दिस ईजिली. अभी देखो मैंने यहाँ पे टेलकम पाउडर नहीं लगाया था, सो दिस गाय गॉट स्टक देयर. एंड दोनों साइड पे व्हाट वी से उसको स्मूदन कर दो, बिकॉज वी वॉन्ट द फ्रंट एंड द बैक ऑफ द इयररिंग टू बी हैविंग प्लेन टेक्स्चर. We don't want rough texture. It's moving here and there. मैंने ज़्यादा पाउडर लगा दिया तो वो इधर से उधर जंप कर रहा है. But still I'm thinking कि मेरा ये वाला ना बहुत ही thin है, तो I will add a little bit more clay. अच्छा, we have to keep playing with them. Till we are like satisfied कि एक थोड़ा सा अंदाज़ा भी होता है ना हमारा कि दोनों का thickness same है कि नहीं है, दोनों का length same है कि नहीं है. मतलब यहाँ तो length. Okay, अभी अगर नहीं confident हो तो just place it on top of this और देख लो कि दोनों का same है कि नहीं है. तो this मेरा नीचे वाला थोड़ा सा बड़ा लग रहा है. ओके, तो मैं ऊपर वाले को भी थोड़ा सा चौड़ा कर देती हूँ. सो आई प्रेस इट अ लिटिल एंड नाउ लाइक आई एम सेटिस्फाइड विद द थिकनेस एंड द राउंड, मतलब साइज, थिकनेस और साइज दोनों से अभी मैं सेटिस्फाइड हूँ. सो व्हाट आई डू, आई जस्ट कीप देम असाइड एंड लेट्स स्टार्ट वर्किंग फॉर द बिलो पार्ट. I am just keeping it aside and letting it dry. Now, with this clay, what we will be doing is making our design. So, design, guys, design is up to you. What design you want? I am just giving you one design, but it's up to your creativity and your thinking level what design you want. इसका variations भी आप बना सकते हो. Hi शुभम, hi साक्षी. Okay, so I want this much thickness. एंड सी टू इट कि वो हर जगह पे सेम थिकनेस हो उसका. एंड जस्ट अप्लाइड लिटिल टेलकम पाउडर ऑन टिप ऑफ दिस नाइफ और कटर वॉट एवर यू हैव, ताकि वो उसे स्टिक ना हो. एंड जस्ट कट लाइक दिस. उसके आगे हमें एकदम ऐसे स्मूथ चाहिए, तो उसे थोड़ा सा सॉफ्टली ऐसे प्रेस कर दो, वो हो जाएगा. नाउ आई वॉन्ट दिस लाइक दिस, सेमी सर्कल शेप में मुझे चाहिए. ओके, if you guys have any queries you can ask me.
anything. If you guys have even seen my previous tutorial and if you have any queries with them, या फिर मेरे YouTube के tutorial, उससे आपको कोई query है तो you just feel free to ask me when I come live, because here we can interact and I can give you answers quickly. वहाँ पर आप comment करोगे, फिर मैं उसे देखूंगी, फिर आई आंसर करूंगी, फिर आपको कुछ और उससे क्वेरी होगी, फिर नहीं समझ में आएगी. तो दिस इज़ द बेस्ट प्लेस जहाँ पे आप लोग मुझे इंस्टेंटली अपने क्वेरीज पूछ सकते हो एंड गेट इंस्टेंट रिप्लाई ऑल्सो, क्योंकि क्वेरीज आर समथिंग कि जो वन आफ्टर द अदर अराइज होती ही रहती है. सो दिस इज दिस सेकेंड लेयर. So like this we will be making three different layers, और वो तो आप थोड़ा बहुत आपने guess कर ही लिया होगा कि why we are taking three different layers. As I said, we are going to make tricolor earrings. ठीक है, so this is one. अभी मैं इसको finishing नहीं दे रही हूँ because मुझे same size का दूसरा भी बनाना है. So let us take the other one also. Hi Nisha, hi Neetu, how are you? So till now what we have done is mix the clay, created the top part of the earring, and now we are making the bottom part of it using this clay. अभी देखो मुझे इसका साइज सेम चाहिए ना, तो what I will do, I'll just place on top of this and just smoothen this guys. वो कट करने से थोड़ा सा आपका चेंज हो जाएगा उसका शेप, so just smoothen it. एंड दिस इज लिटिल बिगर, वो आपको देखना पड़ेगा कि उसका थिकनेस सेम रहे. वी डोंट वॉन्ट डिफरेंट थिकनेस, ओके? तो उसका थिकनेस वी हैव टू, वो अंदाजा ही लगाना पड़ेगा आपको, बिकॉज उसके लिए मेजरमेंट इतने अच्छे से हो नहीं पाएगा. वी कांट से कि ये 2 mm है, 3 mm है, कितना है. अगर पता भी चल जाए तो वी कैन मेजर इट. तो थोड़ा सा यहाँ पे अंदाज़ा काम करता है. ओके, सो दिस इज द मार्क वेयर आई वॉन्ट टू कट. ये साइज है मेरा, और इसको भी फिर से आई विल स्मूदन इट. हाय अपर्णा. ओके, सो जस्ट smoothen it. This will be like very good guys. Last year I made one earring and you won't believe, जब मैं वो पहन कर गई I was like, मतलब जब मुझे लोगों ने पूछा कि ये कहाँ से लिया है, कहाँ से लिया है, and I said that I made it myself, they were like, oh wow, it's so nice, and मतलब लोगों को बहुत पसंद आया, एंड आई वॉज लाइक हैप्पी टू रिसीव द कॉम्प्लीमेंट्स, क्योंकि अगर आपने कुछ चीज़ बनाया हो और उसके लिए आपको लोग कॉम्प्लीमेंट दें तो ऑब्वियसली किसको अच्छा नहीं लगता. तो यू गाइज ऑल्सो मेक दिस फॉर दिस इंडिपेंडेंस डे, एंड जस्ट लेट मी नो आप लोगों को कितने कॉम्प्लीमेंट्स मिले. गाइज मुझे लगता है ये छोटा हो गया. ओ शिट, ओके देन, अभी तो सूखा नहीं है. सो टिल द टाइम इट डजेंट ड्राई हम लोग इसके साथ खेल सकते हैं, दैट्स अ गुड न्यूज़. तो वापस से इसे पूरा मोल्ड कर रही हूँ मैं, इसलिए मैंने उसे अभी फिनिशिंग नहीं दी है. एंड आई थिंक वी शुड बी लिटिल बिट, क्या बोलते हैं उसको, हमें हमारा दिमाग का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे मेजरमेंट एकदम प्रॉपर नहीं हो सकता. अदरवाइज आई एम द काइंड ऑफ पर्सन कि जो मतलब मेजरमेंट में ऐसे हाईली ऐसे बिलीव रखती है.
एंड अपर्णा मस्ट बी नोइंग कि मेजरमेंट का केक्स वगैरह में कितना इम्पोर्टेंस होता है. राइट अपर्णा, इवन इफ यू मिस अ सिंगल पिंच ऑल्सो ऑफ बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर हियर एंड देयर, तो अवर केक डजेंट टर्न एज सॉफ्ट एंड एज स्मूथ एज इट हैज टू बी. तो वैसा ही मेजरमेंट आई प्रिफर टू टेक, पर यहाँ देखो अभी वो नहीं ले सकते तो वी हैव टू गो विद लिटिल बिट ऑफ अवर अंदाजा, लाइक अवर मॉम्स हाउ दे ऑलवेज से कि अंदाजे से काम करना चाहिए. पहले तो मुझे समझ भी नहीं आता है आता था ये अंदाजा होता क्या है, एंड देन इवेंचुअली मुझे पता चलना चलने लगा कि अंदाजा होता क्या है. अंदाजे से कैसे लेते हैं, मुझे ऐसे अंदाजे से कैसे लेते हैं, अरे यू टेल मी द मेजरमेंट, मुझे अंदाजे से नहीं समझ में आता है. ओके सो देर आर फ्यू पीपल. अच्छा इसमें ना एक होल भी बनाना पड़ेगा, तो इससे पहले कि ये सूख जाए लेट्स मेक द होल. पहले मुझे इसका शेप एकदम प्रॉपर लेना है बिकॉज आई डोंट वॉन्ट माई इयर रिंग्स टू हैव टू डिफरेंट शेप्स. फिर आई विल टीच यू हाउ टू मेक द होल्स. टेक लिटिल बिट ऑफ टैल्कम पाउडर, अगर ऐसा लगे कि आपका हाथ स्टिक कर रहा है. इट्स लिटिल बिट ऑफ पेशेंस वाला काम गाइस, सो डोंट बी इन अ हरी कि एकदम ऐसे फटाफट फटाफट बन जाए. ओके आई एम जस्ट एंजॉइंग इट. Yeah, for me everything is like more of having fun, enjoying the process rather than just focusing on the output. That's my funda of life. कि भैया enjoy करो हर चीज़ को, वरना ये moments, ये पल, ये सब कुछ अपने हाथ से तो फिसल ही जाएंगे और रहेगी क्या वो experience, वो memories. लास्ट टाइम आई मेड वन की चेन राइट, यू रिमेंबर? हाँ, दैट आई गिफ्टेड टू माई फ्रेंड एंड शी वॉज लाइक सो हैप्पी कि वाव यू मेड इट योर सेल्फ, एंड शी वॉज प्रेजिंग मी कि वाव यू आर सो क्रिएटिव एंड यू डिड ऑल द एफर्ट्स टू मेक अ हैंडमेड गिफ्ट फॉर मी, सो स्वीट ऑफ यू लाइक दैट. और उसकी खुशी देख के मुझे तो बहुत खुशी हुई, प्लस उसके साथ मेरी मेमोरीज भी जुड़ी हुई है ऑफ अवर लाइव कि मैंने ये लाइव में सिखाया था. तो लाइक दिस मेक मेमोरीज, आप भी बनाइए, मुझे भेजिए कि आपका क्रिएशन कैसा है. हो सके तो ये इयररिंग बना के पहनिए. हाय माधुरी, ओके नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम, आप बाद में देख के रिकॉर्डिंग देख लेना और बनाना ज़रूर. लेकिन गाइस आई एम डैम श्योर आप ये वाला जब बना के पहनोगे तो आपको खुद कितना अच्छा लगेगा, और अगर उसमें अगर आपको कॉम्प्लीमेंट्स मिल गए तो फिर कितना अच्छा लगेगा. ओके सो वी आर लाइक डन. अभी इसका फिनिशिंग हम एक साथ करेंगे, अभी हमने सिर्फ कटिंग किया है. ओके
सो उसके पहले व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट इज हमें एक होल बनाना होगा जिसमें से हम उसका वो हूप होता है दैट वी विल बी पासिंग. सो फॉर दैट आई विल नीड अ निडल और so I will just poke here one hole, sui, so needle is also called sui. I forgot to took, तो मैं मेरी daughter को बोल रही थी कि sui ला दो please, या तो आप अपना क्या बोलते हैं toothpick भी use कर सकते हो. देखो ये दोनों same लग रहे हैं या नहीं, just check it out. मुझे ना ये थोड़े पतले लग रहे हैं और ये थोड़ा मोटा लग रहा है, स्पेशली दिस वन. तो मैं इसको थोड़ा सा थिन बनाती हूँ, आपको वो थोड़ा अंदाज़ा लगाना ही पड़ेगा एंड थोड़ा सा उतना यूज़ करना पड़ेगा अपना सेंस ऑफ जजमेंट. ओके या शी गॉट इट, थैंक यू बेबी. ओके सो आई एम जस्ट मेकिंग वन होल हियर from wherein I will be taking the hoop. Okay. Hi Gayatri. Now comes the finishing part जो बहुत important है. So let us do the finishing touch-ups. पहले इसे उठा लो अच्छे से एंड वी विल बी स्टिकिंग इट नाउ. दिस टाइम वी विल बी स्टिकिंग इट. अभी तक हमने सिर्फ इन्हें प्लेस करके रखा है, हमने स्टिक नहीं किया है. ओके आई वॉज टेलिंग यू ना ये मुझे बड़ा लग रहा है, तो आई एम जस्ट रोलिंग इट अ लिटिल बिट एंड देखते हैं अगर उसका साइज बड़ा हो गया तो विल कट इट. तो ये ना आपको थोड़ा सा यहाँ पे बहुत केयरफुल रहना होगा व्हाइल यू मोल्ड दिस पार्ट, कि आपके दोनों इयररिंग्स का लेंथ और थिकनेस दोनों सेम रहे. ओके अभी देखो ये मुझे मोटा ही लग रहा है अभी भी, एंड इसको इसके ऊपर ऐसे प्लेस करके देख लो, आपको लगे कि इसका साइज का आपको अंदाज़ा नहीं आ रहा है. तो जस्ट प्लेसेस ऑन टॉप ऑफ दिस. और अभी मुझे ये थोड़ा पतला करना है बिकॉज मुझे थोड़ा थिकनेस ज़्यादा लग रहा है एंड शायद मुझे कट भी करना पड़े. लेट्स सी. हाँ देखो लंबा हो गया ना, आई जस्ट नीड टू कट इट. तो ये आप थोड़ा सा पेशेंटली करना, यू हैव टू हैव पेशेंस फॉर दिस वन. ठीक है ये दो हो गए और अभी एक और थर्ड वन. सो नाउ दिस इज प्रॉपर, दोनों का साइज प्रॉपर हो गया, एटलीस्ट उतना कंफर्म हो गया है. दिख रहा है, कैन यू सी, दोनों का साइज प्रॉपर हो गया है. जस्ट आई एम रिमूविंग एवरीथिंग एक्स्ट्रा. अभी व्हाट यू हैव टू डू, सारा ये जो बचा हुआ क्ले है वो एक साइड में रख लो. यू कैन मेक सम शेप आउट ऑफ इट एंड कीप, वरना ये सूख जाएगा. तो मैं सोचती हूँ उसका क्या बना सकती हूँ मैं. हाँ यू कैन मेक वन रिंग आउट ऑफ इट. मैं दिखाती हूँ कैसे रिंग बना सकते हो आप, वो भी अपने थीम से मैचिंग, ट्राई कलर थीम से मैचिंग. उप्स आप लोग सोच रहे हो कितने बार ऐसे बिगाड़ेंगे और इसे अच्छे से करेंगे, तो टिल यू आर सेटिस्फाइड उतनी देर तक.
देखो अभी मुझे ना ये वाला छोटा लग रहा है, कैन यू सी, ऊपर चला गया, तो उसको थोड़ा सा लंबा करना पड़ेगा मुझे, या तो मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर दूँ या तो इसे और हल्का सा पतला कर दूँ। तो इसमें मेन ना यही है, ये अगर अच्छे से आ गया तो बाकी सब चीज़ें इजी है इसमें। ओके एंड थोड़ा बहुत गड़बड़ हुआ तो चलेगा, लगना भी चाहिए ना कि हैंडमेड है। हैंडमेड इज़ नॉट, एकदम परफेक्ट नहीं होता हैंडमेड, वरना हैंडमेड क्यों होता, फिर मशीन मेड ही होता ना। इतना परफेक्ट तो मशीन ही बना सकती है, इंसानों से तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो ही जाता है। हावेवर कितना भी हम ट्राई करें, पर हमारी तरफ से हमें पूरी 100% कोशिश करनी है कि कुछ फिनिशिंग जितना हम दे सकते हैं उतनी तो हम दे दें, राइट? हाय डिजिटल सीक, हाय हर्षा, डिड यू ट्राई एनी ऑफ द प्रीवियस थिंग्स? टुडे वी आर मेकिंग ट्राई कलर इयररिंग्स फॉर द अपकमिंग फेस्टिवल ऑफ इंडिपेंडेंस डे। Have patience, enjoy the process. Very important. हाँ, आपको शायद देखने के लिए उतना patience नहीं आ रहा होगा। मैं बना रही हूँ इसलिए मुझे तो बिल्कुल भी बोर नहीं हो रहा है। आई एम तो जस्ट एन्जॉइंग इट। आप लोग शायद सिर्फ देख रहे हो तो मे बी यू माइट गेट बोर्ड। ये क्या हुआ है, ऊपर नीचे क्यों हो रहा है? दैट्स वॉट आई एम थिंकिंग। भी लगता है इसको इसके ऊपर रख के देखना पड़ेगा। ये तो ठीक है, इसका साइज तो, इसके साइज में गड़बड़ है क्या? हाँ, ये इसको थोड़ा सा लंबा करना पड़ेगा मुझे। सो जस्ट बेयर विद मी टिल वी गेट, ट्राई टू गेट द प्रॉपर मेजरमेंट्स ऑफ बोथ द इयररिंग्स। यही एक थोड़ा सा चैलेंजिंग चीज है इसमें, अदरवाइज एवरीथिंग एल्स इज लाइक ईजी। ओके आई एम डन विद दिस ऑल्सो। अभी मैं इसे उठा के नीचे रख लेती हूँ एंड जस्ट अरेंज इट nicely, ठीक है? थोड़ा सा फैला दो, दोनों सेम साइज के भी दिखने चाहिए। नाउ आई थिंक आई एम हैप्पी एंड सेटिस्फाइड विद बोथ लुकिंग इक्वल, ठीक है ना? कैन यू सी कि ये दोनों अब इक्वल दिख रहे हैं, है ना? या फिर ये मुझे थोड़ा सा मोटा अभी भी क्यों लग रहा है? ऐसा लगे कि कोई मोटा है तो इसे थोड़ा सा पतला करके एंड यू कैन कट इट, क्योंकि वो लेंथ उसका बढ़ जाएगा फिर। Now I think this is perfect. Okay, one thing you can do is just ऐसे ऐसे टैप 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 कर दो उसे, स्केल से करोगे तो अच्छा है। ओह, मेरे नेल्स का प्रिंट आ गया। आई विल जस्ट रिमूव इट, यहाँ मेरे नेल का प्रिंट आया हुआ है। सो गाइस, नेल्स को थोड़ा सा कट करके यूज करो, क्ले के साथ काम करो तो, बिकॉज ये ना ये प्रॉब्लम ही है इसके साथ कि आपके नेल्स के प्रिंट आ सकते हैं।
और फिर वो अच्छे नहीं लगेंगे. सी दिस, कैन यू सी, यहाँ पे मैं उसे जस्ट ठीक करने की कोशिश कर रही हूँ. नेल्स कट करके करोगे तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो फिर बी केयरफुल. इसमें तो नहीं है. एंड दिस वन हैज टू नेल प्रिंट्स. देखो जो भी चीज़ करो उसमें पूरी तरह से इन्वॉल्व हो जाओगे ना तो आपका काम अच्छा ही होगा. तो मेरा जब मैं लाइव सिखाती हूँ तो कभी कभी ऐसा होता है कि आई जस्ट लूज कि वो कैमरे के फोकस में है या नहीं. ओके इसको ना आप ऐसे सिंपल सा एक सर्कल बना लो एंड मैं जस्ट अभी दिखाती हूँ आपको कि इसका कैसे रिंग बना सकते हो. सो लाइक दिस, जस्ट गिव इट वन सर्कल शेप. एंड प्लेस इट असाइड, एक साइड रख दो. हाँ आई वॉन्टेड टू शो यू दिस. सी ऐसे आपको जिस साइज की इयर रिंग, अरे ये फिंगर रिंग चाहिए सो जस्ट टेक दिस. ये मिलता है मार्केट में इजीली, दिस रिंग बेस. ओके सो टेक दिस और इसके ऊपर अपना फेविक्विक आता है या फिर वो एक स्पेशल स्टिक आता है, राइट, व्हाट इज इट्स नेम, फेवी टाइट और ऐसे कुछ. अगर आप पूछोगे शॉप में तो दे विल गिव यू कि ऐसे एकदम हार्ड चीज़ों को चिपकाने के लिए क्या होता है. सो लाइक दिस यू कैन मेक अ रिंग आउट ऑफ इट. इट लुक्स वेरी एलिगेंट एंड प्रिटी और आप शेप जो चाहे वो दे सकते हो, इट्स अप टू यू. एंड दीज वर द इयर रिंग्स. इसका ट्यूटोरियल इट्स अवेलेबल ऑन माई यूट्यूब चैनल. ये मैंने लास्ट ईयर बनाए थे जिसके लिए मैं आपको बोल रही थी कि मुझे बहुत कॉम्प्लीमेंट्स मिले थे. So these are the earrings that I was talking about. I'll place them here only. And let's make the other piece. ये वाला. Okay. अभी हमें चाहिए सबसे पहले नीचे कौन सा होता है, ग्रीन. हम लोग हैं ऐसे कलर करके स्टिक करते हैं सो दैट वो एक दूसरे के ऊपर चिपके ना. अगर ये सूख जाएंगे एंड देन यू विल कलर, इट विल बी बेटर ताकि वो शेप के साथ कोई छेड़छाड़ ना हो. पर अभी क्योंकि मेरे पास आपको यहाँ पे दिखा देना है मुझे, आई विल जस्ट शो यू. लेट अस कलर इट. और इसे थोड़ी देर सूखने देना पड़ेगा कलर को हमें. जैसे ही हम लोग क्ले के ऊपर कलर लगाते हैं ना द मैजिक बिगिंस.
हमें ये आगे पीछे दोनों साइड से कवर करना है, बट वी विल फर्स्ट लेट वन साइड ड्राई. एक बार एक साइड ड्राई हो जाएगी देन वी विल टर्न एंड कलर द अदर साइड. ठीक है, नाउ आई विल टेक व्हाइट एंड लेट्स कलर दिस व्हाइट. आप एज ए स्टिक करके भी लगा सकते हो, पर उसमें ना क्या होता है ना कि वो कलर एक दूसरे के साथ ऐसे लग जाता है, सो वी डोंट वॉन्ट दैट टू हैपन. इसीलिए मैं अलग अलग से पहले कलर करके देन आई विल स्टिक, सो दैट विल बी लाइक ईजी. एंड अभी तो हमारे पास लाइक 35 मिनट्स का टाइम है बिफोर दे बिकम हार्ड. They are going to look fabulous, guys. I'm telling you. Tricolor के साथ tricolor की accessories हो तो that looks so awesome. Even अगर आपने एक simple plain white कुर्ता भी पहना हो और ऐसी आप एक earring डाल लोगे तो everybody will notice your earring only. सबकी नज़रें उस पे जाती है, विच आई लिटरली एक्सपीरियंस लास्ट ईयर. हाय नंदिनी. ओके, नाउ द लास्ट वन इज अवर ऑरेंज कलर. इसको सूखने देते हैं दोनों को. जैसे ही ये एक साइड से सूखेंगे वी विल बी टर्निंग देम. तब तक हम लोग उसके ऊपर वाला जो पोर्शन है उसमें हमें टू थिंग्स वी नीड टू डू. वन इज़ टू मेक द होल एंड सेकेंड इज़ टू कलर इट. तो हम वो भी करके रखेंगे. नाउ कम्स द ऑरेंज. तो लेट मी वॉश माय ब्रश वाइट का एंड लेट्स टेक ऑरेंज. वाओ, ट्राई कलर. जैसे ही ऑरेंज आया द परफेक्ट कॉम्बिनेशन ऑफ अवर फ्लैग फ्लैश्ड इन माय माइंड एंड आई स्टार्टेड फीलिंग पेट्रियोटिक गाइस. मुझे बहुत ऐसे क्या बोलते अपनी कंट्री के लिए, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे जिन्होंने हमें आज़ादी दिलाने के लिए इतनी मेहनत की, इतना हार्डवर्क किया, उनकी याद आ गई. तो ट्राई कलर हमें एक्चुअली बहुत सी बार एकदम हमारी कंट्री के बारे में सोचने के लिए इंस्पायर करता है. तो जैसे ही मैं ट्राई कलर देखती हूँ तो देन आई फील प्राउड कि ओ आई एम एन इंडियन. आई गेस आप लोगों को भी यही फीलिंग आता होगा. हाय पूर्वी, हाय सोनिया. ओके, सो लाइक दिस थ्री कलर्स आर रेडी. अभी ये सूखेंगे तब तक वी विल बी वर्किंग ऑन द टॉप एंड द टॉप पोर्शन ऑफ अवर इयररिंग्स. लेट देम ड्राई. प्लेस हियर ओनली. मैंने हिलाना नहीं चाहती हूँ. डोंट वॉन्ट टू टेक द रिस्क ऑफ मूविंग दैम. ओके, अभी लेट अस डू वॉट. क्या करें. आई वॉन्ट टू मेक होल्स ऑन दिस एंड दिस. तो इसके ऊपर और नीचे हमें होल बनाने हैं. लेट्स डू दैट.
यहाँ पे आएगा हमारा टॉप पोर्शन और यहाँ पे आएगा हमारा बॉटम पोर्शन जो हम इसके साथ जोड़ेंगे। एंड इस होल को भी एक बार और चेक कर लेना, इट हैज़ टू बी बिग इनफ कि उसमें हमारा हुप निकल सके। ओके, अभी हम इसमें करेंगे हमारा अशोक चक्र का कलर। ओके, दैट इज ब्लू। ये बहुत डार्क ब्लू है। सो कैसा होता है ब्लू अशोक चक्र में? ऐसा ही होता है राइट? हाँ, डार्क ही रहता है। तो लेट्स डू दिस ओनली। पानी आ गया मेरे ब्रश में बहुत। हाँ देखो, ऐसा भी होता है। सो द क्वांटिटी ऑफ वाटर ऑल्सो मैटर्स। इसको मैं वाइप कर देती हूँ वाटर को एंड देन जस्ट यूज इट। इट्स रियली वेरी डेलिकेट जब तक कि ये सूख नहीं जाता। वंस इट ड्राइज देन इट बिकम्स हार्ड लाइक अ रॉक। So please make this guys, it's not that tough and बहुत ही कम प्राइस में बन जाएगा। देखो मैंने वो ये एक मोल्डेड का पैकेट, इट इज़ लाइक 20 rupees ओनली। कैन यू सी अल्शो? ये सिर्फ और सिर्फ 20 rupees का होता है, जिसमें से भी मैंने पूरा पैकेट नहीं यूज़ किया है। आई यूज़ ओनली 1/4 पार्ट ऑफ इट और उससे मेरा ये इयररिंग रेडी हो गया। तो यू कैन सी 5 rupees का तो हमारा क्ले यूज़ हुआ है एंड वो हुप्स हमें मिल जाते हैं मार्केट में, बट मैं अभी हुप्स तो नहीं लगा पाऊँगी बिकॉज वो सूखने पे ही लगा सकते हैं। बट आई वुड लाइक टू शो यू, जब तक कि ये ड्राई होता है तब तक मैं आपको दिखाती हूँ कि वो कैसे रहते हैं। ये गोल्डन और सिल्वर दोनों कलर में आते हैं। ओके, सो विच एवर यू विश टू यूज यू कैन यूज दैम। आई शो यू बोथ। ये देखो ऐसे इसके ये हुप्स रहते हैं और फिर उसके साथ में वो डैंगलर्स रहते हैं। ये भी दिखाती हूँ, ये देखो ये ऐसे रहते हैं। So you can go for either silver or golden, whichever you like. So for this one I guess I will go for silver. मैं silver के साथ जाऊँ। Okay. पर अभी तो मैं नहीं लगा पाऊँगी until and unless they don't dry, वरना सारा shape बिगड़ जाएगा। पर मैं रख के रखती हूँ, रेडी करके रखती हूँ यहाँ पे। दीज आर माई सिल्वर वंस। दिस वन आई विल नीड, नहीं ऐसे मुझे 4 चाहिएंगे। एक ये इसके साथ ज्वाइन करने के लिए एक चाहिएगा, एक नीचे वाले के साथ ज्वाइन करने के लिए ये ऐसा रिंग चाहिएगा। ठीक है, तो लाइक दिस 1, 2, 3 एंड 4 आई विल नीड। ये 4 और ये 2, दैट्स इट। इतनी चीज़ें हमें चाहिए। दिज आर लाइक ईजीली अवेलेबल एट योर स्टेशनरी शॉप। अगर आप उन्हें पूछोगे कि ये हमें इयर रिंग बनाने के लिए चाहिए तो दे विल गिव यू। एंड अगर नहीं मिले तो आप अपना पुराना कोई इयर रिंग हो जिससे आप यूज़ नहीं करते हो, बहुत पुराना हो गया हो, तो यू कैन यूज़ फ्रॉम दैट ऑल्सो।
ठीक है। हाय ज्योति, सो दीज आर, देखते ड्राई हुए कि नहीं, आई जस्ट टच एंड चेक, हो तो गए, एटलीस्ट आई कैन फ्लिप देम। सो लेट अस बिगिन विद द ग्रीन वन। आप लोग प्लीज ये सब सूख जाने के बाद करना, क्ले पूरा सूख जाएगा ना एक बार, तो इट विल बी लाइक इजियर फॉर यू, वरना ये इतना डेलिकेट है कि इट उसके शेप चेंज हो जाएंगे। मुझे क्योंकि अभी आपको ऐसे एटलीस्ट इसका बेस करके दिखाना है, सो दैट्स व्हाई आई एम शोइंग यू एंड नॉट वेटिंग फॉर इट टू ड्राई। सो ग्रीन के ऊपर ग्रीन कलर कर दो। अगर आपको ऐसा कुछ चाहिए कि तीनों के तीनों में तीनों कलर होने चाहिए, या कोई और डिज़ाइन ट्राई कलर का चाहिए, तो दैट ऑल्सो यू कैन मेक। दिस इज वन डिज़ाइन दैट आई एम शोइंग यू। आप अपना ओन जो भी डिज़ाइन चाहो वो यूज़ कर सकते हो। सो डोंट लिमिट योर सेल्फ टू वट एवर दैट आई टीच यू गाइज, गो अहेड विद योर ओन क्रिएटिविटी। आपको जो पसंद आए, जैसे लास्ट टाइम आई जस्ट वेंट विद दिस रैंडम शेप्स, कैन यू सी, मैंने थोड़ी और लगा दी उसके ऊपर, वहाँ पे वाइट वाइट हो रहा था, ब्लैंक जगह दिख रही थी। हाँ, और टू सिक्योर देम, मतलब ये एक्रेलिक कलर्स हैं, प्लास्टिक कलर्स हैं, तो ना ये ऐसे वाटर से तो नहीं जाते हैं, दे आर लाइक परमानेंट, दे डोंट, दे आर नॉट वाटर सॉल्यूबल। पर इसको आपको थोड़ा सा केयर ये लेना है कि दे डोंट, क्या बोलते हैं, टकराए नहीं किसी चीज़ से। अगर वो टकराते हैं तो फिर वो पील हो जाते हैं। सो हैंडल देम वेरी केयरफुली, वो बहुत ऐसे डेलिकेट होंगे, डेलिकेट इन द सेंस कि वो ब्रेक नहीं होंगे, लेकिन डेलिकेट इन द सेंस कि उनका कलर पील हो सकता है, तो टकराए ना उन्हें, थोड़े से केयरफुली आप स्टोर करिए। और इसके ऊपर एक वार्निश का या फिर मॉडपॉच का लेयर लगाओगे तो दे विल बी लाइक मोर परमानेंट एंड ड्यूरेबल। ओके, सो यू गाइस कैन जस्ट गेट एयर ड्राई क्ले, दैट इज दिस मोल्डेड का पैकेट, एंड दिस 3 to 4 कलर्स, एंड यू आर रेडी टू गो। और अगर आपके पास कलर्स ऑलरेडी है तो सिर्फ आपको क्ले लाने की ज़रूरत है, और हाँ राइट, हुप्स भी लाने हैं। दोज पैकेट्स आर ऑल्सो लाइक वेरी चीप, आप एक हुप के अंदर आपको कम से कम 5 से 10 ईयर रिंग बनाने का मटेरियल मिल जाएगा। तो अपने हाथों से अच्छे अच्छे से ईयरिंग्स बनाओ, कस्टमाइज ईयरिंग्स बनाओ, किसी को गिफ्ट करो। अभी तो राखी भी आ रही है, सो व्हाट यू कैन डू, ट्राई कलर की जगह इसमें आप अपने फेवरेट कलर्स भी डाल सकते हो, और जिसको गिफ्ट कर रहे हो उसके फेवरेट कलर्स भी डाल सकते हो। ओके, दिस वन इज ऑल्सो डन। ये आपको ना आगे पीछे से दोनों से करना है, दैट्स व्हाई आई एम शोइंग यू फ्रॉम बोथ द साइड्स। और वो ड्राई नहीं हुए थे तब तक, मैंने पलटे नहीं थे इसीलिए, और उसका शेप अभी भी थोड़ा थोड़ा सा चेंज हो सकता है, इसीलिए मैं चिपका दूंगी फटाफट से कलर करते ही।
सो जस्ट पेशेंटली कलर देम नाइसली, अच्छे से कलर कर दो, अपने पसंद की डिज़ाइन डाल सकते हो उसमें. मैंने सिर्फ कलर्स लिए हैं, ड्राई कलर्स, बट ऑल द क्रिएटिविटी इज़ अप टू यू. ठीक है, सो वी हैव डन विद ऑल थ्री कलर्स आगे पीछे से. नाउ इसको भी फ्लिप करके, वैसे ये तो ये सेपरेट है तो इसकी कलर होने का चांस नहीं है, बट फिर भी क्योंकि मेरे को वो थोड़े से ड्राई होने देने हैं बिफोर आई टच देम, इसलिए आई विल यूज़ दैट टाइम टू कलर दिस. वेयर इज माय ब्लू कलर? Too much voice is coming.
ओह सॉरी सॉरी, एक्चुअली वो यहाँ पे ना काम बहुत चल रहा है, तो देर इज सो मच ऑफ नॉइज अराउंड, इसीलिए मैंने वो म्यूट कर दिया था। आपको सुनाई दे रहा होगा बैकग्राउंड में, देर इज सो मच ऑफ नॉइज। यूजुअली जो मैं यूट्यूब के लिए वीडियोज़ अपलोड करती हूँ उसमें तो आई विल बी रिकॉर्डिंग द वॉइस ओवर इन नाइट्स, ताकि ये सब आवाज़ें कट ऑफ हो जाए। ओके जस्ट रिमूव दैम और ये हो गया। सो दिस बोथ आर रेडी और ये इसके ऊपर के पोर्शन रेडी। जैसे ये सूखेंगे देन आई विल जस्ट अटैच देम, तो ये ऐसे दिखेंगे। आई एम जस्ट गिविंग यू अ ग्लिम्स। है ना ऑसम है कि नहीं है? या थैंक यू गाइस, ग्लैड यू लाइक इट। अभी एक बार और है ना इनके इयररिंग्स को पोक कर लो। व्हाई? क्योंकि ना वो अगर जो छोटे रह गए और उसमें हमारा वो हुक ना घुस पाया तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि कलर अप्लाई करने के बाद ना वो थोड़े से चोक हो जाते हैं। सो बी केयरफुल। इसको मैं एक और लेयर दे दूंगी गाइस, क्योंकि इसमें ना मुझे ब्रश के स्ट्रोक्स दिख रहे हैं। हैं वेयर आर द सर्कल्स गॉन? इसके तो मुझे हाँ दिखे दिखे दिखे, ओ पीछे की तरफ इसके सर्कल्स ही नहीं दिख रहे हैं। सो ऐसे करके पूरा निकाल लो अपना सुई तो प्रॉपर रहेगा, आगे पीछे दोनों सेम रहेंगे। देखें इसमें है कि नहीं पीछे होल्स। है ओके। ओके सो दीज आर लाइक रेडी। इसमें आप ये अटैच करो और फिर लगाओ। होप यू गाइज एन्जॉयड दिस ट्यूटोरियल, है ना? और ये इसका वीडियो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, यू कैन चेक दिस आउट। आपको इन दोनों में से जो भी पसंद आए यू कैन गो अहेड एंड क्रिएट। एंड डोंट फॉरगेट टू टैग मी, अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज पे मुझे टैग करिए, मैं उसे रीशेयर कर दूंगी मेरे स्टोरीज पर। एंड दीज ऑल्सो लुक ऑसम, ये भी बहुत अच्छे लगते हैं। ओके सो होप यू गाइज एन्जॉयड दिस ट्यूटोरियल। इसका मैं फोटो बाद में पोस्ट करती हूँ ज्वाइन करके। ओके आई एम जस्ट टेकिंग इट आउट, जस्ट वेट अ सेकेंड। ओके शोइंग यू क्लोजअप, थोड़ा मैं आपको इसका क्लोजअप दिखा देती हूँ। कैन यू सी? एंड दिस आर द प्रीवियस ईयर्स। सो होप यू गाइज एन्जॉयड दिस ट्यूटोरियल एंड डू क्रिएट इट, आई वुड लव टू सी योर क्रिएशन। थैंक यू अपर्णा, थैंक यू सो मच। So do create it, do flaunt it on the Independence Day, pictures click karo and share with me. I would love to see ki wo kaise bane, kaise lag rahe hai and also the experience aapko usko banane ke time pe kaisa laga, maza aaya, nahi aaya and what challenges you face. If you face anything, any problem, you can always DM me, I'll reply to it. Okay? Bye-bye. Thank you. Happy Independence Day. Out to you all.